दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं मोटर को जेड पम्प को फिट कैसे करेंगे। ये देखिए, हमने जेड पम्प की मोटर ले ली है। ये हमारी मोटर है। इसके अंदर हम रूटर के अंदर इस मोटर को फिट कर रहे हैं। दोस्तों, ये देखिए, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। अपनी मोटर को अपने आप खोल के फिट कर सकते हैं आप। ये देखिए, हमारी मोटर फिट हो चुकी है। अब इसका हम बैक कवर लगा रहे हैं। बैक कवर लगाने के बाद आप हथौड़ी से इसको ठोक दीजिए। दोस्तों, ज़्यादा बड़ी हथौड़ी से ना ठोकें, ये कवर टूट भी जाते हैं बहुत सी बार। आराम से इसको ठोकें। ये देखिए, हमारी मोटर भी फ्री हो गई है। अब इसके बाद हम इस पर नट लगा देंगे। नट लगाने के बाद हम इसको चाबी से या गोटी वगैरह से खींच लेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो आप प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ये देखिए दोस्तों, हमारी मोटर फिट हो चुकी है। हमारे सारे बोल्ट टाइट हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, इसका कंडेंसर है। 20 MFD का कंडेंसर है। दोस्तों, ये जेड पम्प के अंदर ज़्यादातर 20 MFD का ही कंडेंसर लगता है, 15 का भी लगता है। ये देखिए, हम इसमें 2 तार जो हैं इसमें हमने लगा दिया है। अब ये 2 तार जो बचे हमारी मेन है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे, हमारी मोटर सीधी है, ठीक है, ओके चल रही है या नहीं। सबसे पहले हम इसको टेस्ट करेंगे। सबसे पहले अर्थ को चेक करते हैं कि हमारी मोटर अर्थ तो नहीं हो रही है। ये देखिए, हमारी मोटर एकदम ओके है। अब हम इसको डायरेक्ट करके देखिए, मोटर हमारी चल गई है। दोस्तों, शुक्रिया, धन्यवाद।